जगतपुरा मिस कर दिया, शिवदासपुरा भी मिस कर दिया, अब चाकसू मिस मत करना। मैंने कहा था शिवदासपुरा में प्लॉट ले लो, 10,000 रुपए गज के मिनिमम बढ़ जाएंगे, बढ़ गए। अब मैं कह रहा हूँ चाकसू में प्लॉट ले लो, मिनिमम 10,000 रुपए गज के, वहां भी बढ़ने वाले हैं। इस बार मौका आपके हाथ से जाने मत देना, क्योंकि चाकसू में सरकारी योजनाएं 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 5 आने वाली है। और अब चाकसू बनने वाला है साउथ जयपुर का नया इन्वेस्टमेंट हब। मतलब सारी तरक्की और सारा डेवलपमेंट अब यही होने वाला है। मेरा मकसद है कि भारत में हर एक इंसान के पास अपनी खुद की जमीन हो, क्योंकि जमीन सिर्फ जमीन नहीं, एक विरासत होती है।